the designer who's very, very well renowned all across the globe. Every girl dreams to be in our designer outfits. And it's truly an honor to have the angel here with us. Yes, she's absolutely stunning and pretty. We are with us, Miss Archana Kochar. You look absolutely lovely and stunning and white. And Archana, all across the world, you've been to New York Fashion Week, Paris Fashion Week, all across the world. You've not just trained these married women, women who don't have experience. So it's going to be a pleasure to make these women fulfill their dreams. I think every girl likes appreciation. She likes, just because she's married. Mr. Anil Murarka ji ke liye sir, aap please yahan par aayenge. And sir, Akhil Bansal sir, can I request you to be here also with us? Thank you so much. The very sensational Shivani Kashyap. Denna Poonivala, a wholehearty pleasure. Thank you so much for being here with us. I'll very quickly hand over the mic to Anil. This gentleman standing next to me, trust me, सबसे ज़्यादा अगर कोई तकलीफ उठा रहा है इस शो के लिए वो है अखिल जी. Shivani, can we please have a word from you? It's such an honor to be here, and I think everyone's done their meaningful words of wisdom. I think I'll just sing a little song, which is dedicated to women. सदियों से लिखती आई खूबसूरत कहानी आँखों में भरे कई सपनों के रंग आसमानी. Thank you. Amazing, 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 Shivani. Thank you, thank you. Ladies and gentlemen, let us welcome the show director. The shaker is here. The very, very gorgeous and stunning. It's time for you to speak a few words to everyone. Good afternoon, ladies and gentlemen. And I really, my apologies for being late. Generally, he knows that I'm always on time. As you can see my condition, I'm getting better each day. This Bharat icon is the icon and the most prestigious show of the year. Well, the most important thing, Delna, is how to make them super fit. Good evening, everyone. To start with, the journey has actually started a couple of weeks back, where all these individual participants have been in touch with me, and we've been giving them healthy diet tips on a daily basis, motivating them, and grooming them through this journey. And right now, we request Akhil Bansal ji to strike the pose. Namaskar, sab logo ko mera से धन्यवाद. ये मिसेस भारत आइकन, हमें एक भारत आइकन अवार्ड किया था 2016 में नवंबर में अंत में. उससे प्रेरणा मिली कि हम लोग फर्दर एक ऐसा प्लेटफॉर्म, जो मैरिड वुमेन हैं उनको प्लेटफॉर्म ऐसा दें जो मिस होती हैं तो वो फर्दर काम नहीं कर पाती हैं. क्या कहना चाहेंगे कि you know, उनके बदलाव में, you know, आपको क्या लगता है, you being a guy, being a gentleman, you're gonna watch, well, you know, the misses, walking like miss. With the beautiful women on stage, right. That's gonna be amazing. But what I truly believe is, this is an amazing platform to give the women an opportunity, and I truly believe that this is an innovative platform, which I don't think I've ever come across. So, hats off to you, sir, ma'am, and Woo! The entire team. Really. Thank you so much. Ladies and gentlemen, we now open for the question and answer session. Please feel free to ask whatever questions if you like. We have the legends here. Thank you. What is your definition of a good homemaker? A woman who takes care of herself also, and while she is doing that, she brings together a great family. She invests her time personally in bringing up her children. Akhil ji. ये 31 प्रतियोगी जो आपने चुने हैं उनका जो है चयन प्रक्रिया का जो प्रोसेस क्या था, उस पर प्रकाश डालेंगे. चयन का ये था कि करीब 15 प्लेसेस में हमने ऑडिशंस किए थे, और ऑडिशंस में हमने लोगों का डिफरेंट ब्यूटी है, टैलेंट है, ब्रेन है, सबको पूरे का ओवरऑल मार्क्स बना के सिलेक्शन किया. अलीशिया, आजकल शादीशुदा औरतों के लिए एक नया प्लेटफॉर्म मिल रहा है, इस नए प्लेटफॉर्म के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? जैसे हमने कहा था कि शादी होने के बाद हम अपने ड्रीम्स को भूल जाते हैं, क्योंकि हमारा ऐसा कल्चर है कि हम अपने आप को थोड़ा सा पीछे डाल देते हैं और हमारे फैमिली मेम्बर्स को आगे रख देते हैं. पर
अभी थैंक्स टू सोशल नेटवर्किंग एंड थैंक्स टू सो मेनी अपॉर्चुनिटी दे आर रियलाइजिंग कि हम दोनों कर सकते हैं. वी कैन मल्टी टास्क, वी आर वेरी गुड इन मल्टी टास्किंग. वी कैन ऑल्सो फुलफिल आर ड्रीम्स व्हाइल वी लुकिंग आफ्टर अवर फैमिली. व्हाट इज योर क्राइटेरिया टू चूज अ कैंडिडेट? आवर क्राइटेरिया इज बेसिकली ये देखना है हमने कि एक औरत, उसकी सिर्फ ब्यूटी ब्यूटी नहीं है, इनर ब्यूटी है, और वो आगे इस टाइटल को लेके आगे सोसाइटी और कम्युनिटी में क्या अपना योगदान दे सकती हैं. यस, एंड हम चाहते हैं कि जो भी विनर हो वो एक ऐसी रोल मॉडल हो कि हिंदुस्तान की, भारत का जो हमारा झंडा है वो देशों देशों में लहराए. हम वैसे ही जैसे कहते हैं भारत शक्ति नारी है, वी आर वेरी पावरफुल, और हम सब कुछ, जैसे अलीशा ने कहा कि हम मल्टीटास्किंग कर सकते, तो हम सिर्फ इनर ब्यूटी नहीं है, ओवरऑल पूरा अंदर बाहर क्या है क्या नहीं है वो सब हम मद्देनजर रख के विनर चुने. अखिल जी, आपने देखा होगा कि जिस तरह के ये इवेंट्स होते हैं उसमें जूरी पे बहुत ध्यान दिया जाता है, जो जजेस होते हैं, तो यहाँ आपने खुलासा नहीं किया अभी तक कौन जजेस होंगे आपके. कोई हमारी ग्लैमरस लाइन में से भी कोई होगा? डेफिनेटली डेफिनेटली डेफिनेटली, श्योर श्योर. बॉलीवुड का तड़का तो है, ये तो ट्रेलर है, फिल्म अभी बाकी है, थोड़ा सा सेकंड ट्रेलर के लिए वक्त दीजिए. जब किचन से रैंप पे तो हमें तड़का तो देना ही है. डेफिनेटली डेफिनेटली, सो वी हैव द बॉलीवुड तड़का. आई थिंक मिसेस भारत आइकॉन एक खूबसूरत प्लेटफॉर्म दे रहा है मैरिड वुमेन को रैंप पर आने के लिए, और एक अपॉर्चुनिटीज़ उनके लिए भी खुलेंगी. आई थिंक हर लड़की की एक ख्वाहिश होती है कि मैं भी प्रिंसेस बनूं, मैं भी रैंप पर जाऊं, मैं भी मिस इंडिया बनूं, लेकिन शादी हो जाती है और शादी के बाद हम काफ़ी टाइम अपनी दूसरी प्रायोरिटीज़ को इंडियन कल्चर को देख करके आगे डालते हैं, अपने बारे में नहीं सोचते. तो ये मिसेस भारत जो है अभी एक अपॉर्चुनिटी दे रहा है जिसमें ये औरतें आ सकेंगी रैंप पर और जीत सकेंगी, इनका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा, इनको डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी मिलेंगी, और इनके लिए लाइफ, इनकी पूरी लाइफ के लिए एक बहुत मेमोरेबल मोमेंट एस्टैब्लिश होगा. मंडे को ईद है तो कुछ शुभकामनाएं देना चाहेंगे आपके फैंस को, अपने फॉलोअर्स को? ईद मुबारक, हैव अ वंडरफुल ईयर अहेड. थैंक यू सो मच. हाय, दिस इज अर्चना कोचर एंड यू आर वॉचिंग मी ऑन ग्लोबल मूवी टीवी. थैंक यू. यहाँ देखो कि यहाँ ठीक है. मुझे 18 साल हो गए मॉडलिंग करते हुए, और मैंने ये नोटिस किया है कि हम टीनेजर्स की सबकी ख्वाहिश होती है कि हम मिस इंडिया या कोई भी दूसरे कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करें, पर जो मिसेस है वो अपने सपनों को कहीं कहीं दबा देते हैं. तो थैंक्स टू मिस्टर अखिल जी कि उन्होंने मिसेस भारत आइकॉन अवार्ड्स ऑर्गेनाइज किया है, और इनकी जो छोटी सी ख्वाहिश है वो पूरी हो जाएगी, एंड टू ट्रेन देम एंड गिव देम दैट हैप्पीनेस कि आप भी कोई भी मॉडल और कंटेस्टेंट की तरह चल सकते हो, उसमें मुझे बहुत खुशी मिलेगी वो स्माइल देखने के लिए. हाँ जी, जो प्रायोरिटीज़ होती है डेफिनेटली ऑल शेप्स एंड साइज़ के हम लोग ने सिलेक्ट किए हैं, जिनकी जो थिंकिंग, जहाँ इंडियन कल्चर और मॉडर्न कल्चर दोनों का कॉम्बिनेशन होना मैं समझती हूँ आजकल के ज़माने में ज़रूरी है. मैरिड होती हैं वुमेन, वो बहुत ड्रीम लेके पहले चालू करती हैं, पर उनकी ड्रीम कम्प्लीट कैसे कैसे नहीं हुई, तो उसको एक ड्रीम को हमें एक प्लेटफॉर्म देने के लिए, मिस को तो बहुत मिल जाती है पर मिसे जो मैरिड वुमेन होती है उनको नहीं मिलती है, उसके लिए हमने एक ऐसा प्लेटफॉर्म पैदा किया कि जिससे कि उनको एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिले, उनकी भी ड्रीम लाइफ में कंप्लीट हो सके. मिसेस भारत आइकॉन बहुत ही यूनिक, बहुत ही एक अलग सा एक कॉन्सेप्ट है, बहुत यूनिक कॉन्सेप्ट है, आमतौर के ब्यूटी पैजेंट से बहुत ही डिफरेंट है, बहुत ही हटके है. यू वांट मी टू टेक वन? आपका नाम? हाय, आई एम रश्मि बेदी, मिसेस इंडिया न्यू जर्सी 2016.
So I'm here for the pageant, Mrs. Bharat Icon. And it's really a pleasure to see everybody participating. A lot of people are coming from every cities, and it's going to be a wonderful pageant. And everybody will get a chance to showcase the talent. And I'm really, really happy because at least it gives a platform that you can raise your voice for any issues, serve the community, whatever you want to do. So it's amazing. मैं शुभ मल्होत्रा मैं इस मिसेस इंडिया मिसेस भारत आइकॉन की 2017 की शो डायरेक्टर हूँ और हमारा कॉन्सेप्ट इस शो का ये है कि फ्रॉम द रैंप टू द किचन हम चाहते हैं कि हिंदुस्तान की जो नारी शक्ति है उनका एक ड्रीम जो होता है रैंप पे चलने का हम वो लाना चाहते हैं प्लेटफॉर्म पे और ये हमने शो को पूरे हिंदुस्तान में एक ही दिन जो आज तक कभी नहीं हुआ है एक ही तारीख को सारे हिंदुस्तान से अच्छी अच्छी नारियां अच्छी अच्छी लेडीज़ को हमने हमारा ऑडिशन हुआ सिलेक्शन हुआ और हमने 31 अच्छी बेहतरीन नगीने हर शहर से हर छोटे शहर बड़ा शहर सब जगह से लॉयर डॉक्टर टीचर होम मेकर सब हमारे साथ हैं और हम पूरी कोशिश करेंगे इस साल का 2017 का सबसे बेस्ट पेजेंट शो होगा और ये हम हर साल इसे आगे लेके जाएंगे थैंक यू